एक बार चढ़ के देख लीजिए। हाँ पूरा 60 की अंदर हाँ देखो कौन राम जी। अच्छा 10 मिनट बाद बात करोगे। हेलो हेलो आप बोलिए कौन। हाँ अचानक इंदारा आउटर 58/0 पर F7 में आग लग गई। शॉर्ट सर्किट से आग लगना बताया जा रहा है। स्थानीय गांव वाले और उपलब्ध संसाधन से तत्काल मौके पर पहुंच के बुझा दिया गया है। 10:20 पर घटना स्थल चली है। 10:27 पर इंदारा छोड़ दी है। मऊ में इसकी पूरी विस्तृत जाँच कराई जा रही है।